वेरी गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। मॉर्निंग मॉर्निंग सर। सर, वेरी गुड मॉर्निंग। वी आर इन द चैप्टर बेसल गैंगलिया। हम लोग बेसल गैंगलिया चैप्टर पढ़ रहे हैं। हमने प्रीवियस दो क्लासेस में बेसल गैंगलिया का एनाटॉमी और उसका फंक्शनल एस्पेक्ट के लिए जो इम्पोर्टेंट दो पाथवेज हैं, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट पाथवेज, इन दोनों को दो क्लासेज में अभी हमने पढ़ा है। आज हम लोग डिफरेंट एनाटॉमिकल कनेक्शंस एंड उन जिस तरह से वो फाइबर्स डिफरेंट पोर्शंस ऑफ ब्रेन से बेसल गैंगलिया को जाते हैं और वहां पे जिस तरह से वो कनेक्शंस बने हैं उन कनेक्शंस को पढ़ेंगे। वी कैन से दिस एज ए एनाटॉमिकल कनेक्शंस ऑफ बेसल गैंगलिया, और सिंपल टर्म में कनेक्शंस ऑफ बेसल गैंग्लिया आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। वी हैव स्टडीड ऑल डिटेल्स अबाउट द कंपोनेंट्स एज वेल एज हाउ दीज आर रिलेटेड विथ द इनिशिएशन ऑफ मोटर मूवमेंट एंड द स्टॉपेज ऑफ मोटर मूवमेंट विद द हेल्प ऑफ डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट पाथवेज। ये हमने प्रीवियस क्लास में डिटेल्स में पढ़ लिया है। आज हम लोग पढ़ेंगे कनेक्शंस ऑफ बेसल गैंग्लिया। So when we say the connections of basal ganglia, basically we are the two important things we are already knowing from the previous discussion, that the striatum, which is made up of the caudate nucleus and putamen, they form the main input side of the basal ganglia. Means the striatum जो है वो main input side है basal ganglia के। Means जो भी fibers आ रहे हैं they have to the basal ganglia, they will come into the striatum, and we have seen one major input is from the cerebral cortex, and so that type of fibers which carry the information from the cerebral cortex to the striatum, it is called as corticostriate fibers. Another type of fibers which we have seen in the previous class also, that you can see in this diagram also, that another type of fiber which are coming to the striatum is coming from the substantia nigra itself. So this type of thing is called as nigrostriatal pathway. So there is one called corticostriatal, another nigrostriatal. There is one pathway is not shown in this picture, but it is also very significant, is called as thalamostriate pathway. So aaj hum log ye different connections ke bare mein padhenge, jisme ki input kya hai, then uske baad jo basal ganglia ke striatum mein jo bhi input aaye basal ganglia mein, unke baad wo fibers they get project to from the striatum to globus pallidus, means striatum se globus pallidus aur striatum se substantia nigra mein इंटरनल कनेक्शन है, यानी बेसल गैंग्लिया के ही खुद के कंपोनेंट है ग्लोबस पैलिडस और उसका ही खुद का कंपोनेंट है सब्सटेंसिया नाइग्रा। सो स्ट्राइटम से ग्लोबस पैलिडस, आपने प्रीवियस डायग्राम में देखा ही है कि स्ट्राइटम से ग्लोबस पैलिडस के दो डिफरेंट पोर्शंस, ग्लोबस पैलिडस एक्सटर्नस और इंटरनस को सिग्नल जाता है। देयर इज वन सिग्नल, वन लाइन यू कैन आल्सो नोटिस, दैट इज फ्रॉम द स्ट्राइटम टू सब्सटेंसिया नाइग्रा। So these are the other type of the internal connections. You can say these are the internal connections of basal ganglia. And what is the output side? Output is basically the globus pallidus, either in the direct pathway or indirect pathway. दोनों में ही output means जो thalamus को जो project कर रहे हैं fiber, that is globus pallidus. And which segment of globus pallidus? It is the internus segment. Internus. Yes, that is GP internus. So this is the basic things we have seen previous class also. So two things we have seen: the striatum is the main input side of the basal ganglia. Number one, striatum se globus pallidus aur substantia nigra ko alag connection bane hain. And the second important thing is the globus pallidus internus is the main output side. आप लोगों से एमसीक्यू में जनरली पूछा जाता है विच इज द मेन आउटपुट साइड ऑफ बेसल गैंग्लिया, चॉइस में लिखा होगा ग्लोबस पैलिडस इंटरनस, एक्सटर्नस, सबस्टांसिया नाइग्रा, सबथैल्मिक निकुलियाई।
अभी आंसर करना बहुत इजी है. यू कैन इजीली से सर इट इज ग्लोबस पैलिडस इंटरनस, इट इज नॉट एक्सटर्नस, इट इज इंटरनस. सो ये आपको जनरली एमसीक्यू में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में और वाइवा में भी कभी कभी पूछते हैं कि जो अच्छा बेसल गैंग्लिया पढ़े हो. ओके सो यू जस्ट टेल मी विच इज द मेन आउटपुट ऑफ द बेसल गैंग्लिया, फ्रॉम वेयर द आउटपुट ऑफ बेसल गैंग्लिया कम्स आउट. सो इट इज द ग्लोबस पैलिडस एक्स इंटरनस, इट इज नॉट द एक्सटर्नस. ये डायग्राम आपको एनाटोमी के बुक में मिलेगा आपको. दिस शोइंग यू द कनेक्शंस ऑफ बेसल गैंग्लिया. यू कैन नोटिस, यू नोटिस हियर कि देयर आर सो मेनी लाइंस, मेनी पिंक कलर लाइंस एंड मेनी ब्लू कलर लाइंस आर सच ए मेड, इस तरह से बने हुए कितनी कॉम्प्लेक्स सिटीज दिख रही है. मैं ट्राई करता हूँ कि इन लाइंस को डिलिनिएट करने के लिए कि क्या क्या लाइन है ये और इनका क्या क्या मीनिंग है. सो उससे पहले ये कहाँ से आ रहे हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल द फर्स्ट थिंग इज द सेरेब्रल कॉर्टेक्स. सो दिस इज सेरेब्रल कॉर्टेक्स, ये सेरेब्रल कॉर्टेक्स है. देन कमिंग टू द कंपोनेंट्स ऑफ बेसल गैंग्लिया. One component is the caudate nucleus. You can see here this circle is the caudate nucleus. Another component is the putamen, and you know the putamen and globus pallidus are very close proximity with each other, and so this is the globus pallidus. Uska internal and external segment yahan separate nahi kiya gaya. Then you can see the another circle, another oval structure. This is the subthalamic nucleus. एंड और लास्ट में सबसे नीचे बिलो एक डार्क कलर का ग्रे कलर का स्ट्रक्चर है, दैट इज सब्सटेंशिया निग्रा. सो दिस इज बेसिकली द बेसल गैंग्लिया कंपोनेंट्स. क्या क्या देखे, कॉर्डेट न्यूक्लियस, पुटामेन, ग्लोबस पैलिडस, सबथैल्मिक न्यूक्लियाई एंड सब्सटेंशिया निग्रा. सो दीज थिंग्स वी हैव सीन. नाउ अदर देन दैट देयर आर फ्यू अदर कनेक्शंस, अदर न्यूक्लियाई, दैट द न्यूक्लियस का एक कलेक्शन, बहुत सारे न्यूक्लियाई का एक बड़ा कलेक्शन, दैट इज कॉल्ड एज थैलेमस. सो देयर इज अनदर थिंग दैट इज आल्सो शोन इन दिस सर्किट इज द थैलेमस. देन यू कैन नोटिस हियर देयर इज अ रेटिकुलर फॉर्मेशन, जिसका कोई पर्टिकुलर एक शेप नहीं है. यहाँ पे थोड़ा सा रोम्बोइड शेप दिखाया गया, बट दीज आर द बेसिकली द स्कैटर्ड न्यूक्लियाई, स्कैटर्ड ग्रे मैटर प्रेजेंट इन द ब्रेन स्टेम. देन यू कैन नोटिस हियर देयर इज अ रेड न्यूक्लियाई, रेड न्यूक्लियस. सो ये इसके कंपोनेंट जो इसका स्ट्रक्चर दिया है. नाउ कमिंग टू द लाइंस, जो जो लाइंस हम देख रहे हैं. सो फर्स्ट लाइन यू कैन नोटिस दैट इट स्टार्टेड फ्रॉम द सेरेब्रल कॉर्टेक्स एंड कम टू द स्ट्राइटम. ये स्ट्राइटम को आ रहा है, स्ट्राइटम का ही पार्ट है कॉर्डेट न्यूक्लियस, स्ट्राइटम का ही पार्ट है पुटामेन. सो यू कैन नोटिस हियर द रेड लाइंस कमिंग फ्रॉम दिस टू the stratum. So this line is called as the corticostride pathway. So इससे क्या बोला जाएगा, corticostride. तो corticostride pathway. So इस line को बोला जाएगा corticostride pathway. Right? CSP मैंने लिख दिया. Now you can see here the another lines that is coming from the cortex to the thalamus. तो ये वाला जो line आप देखो यहाँ पे, ये दोनों इस लाइन इस बंडल के अंदर है. दैट इज कॉल्ड एज द कॉर्टिकोथैलेमिक प्रोजेक्शंस. इसको बोला जाता है कॉर्टिकोथैलेमिक प्रोजेक्शंस. ऑल्दो दीज प्रोजेक्शंस मस्ट बी आर इन द टू वे डायरेक्शन. ये दो डायरेक्शन में है, मोटर और ये सिग्नल्स. ज्यादातर इसमें आपको वन वे डायरेक्शन, अभी ये डायरेक्शन का सोर्स है. सो यू कैन नोटिस हियर कि जो दिस इज कॉल्ड कॉर्टिकोथैलेमिक प्रोजेक्शंस, इसके अंदर आपको सेंसरी सिग्नल के लिए जो थैलेमस से डिफरेंट कॉर्टेक्स को जा रहे हैं वो नहीं दिखाया गया. मीन्स थैलेमस से जो सेंसरी कॉर्टेक्स में जाते हैं वो लाइन नहीं दिखाया गया, बट स्टिल यू कैन सी हियर द कॉर्टिकोथैलेमिक प्रोजेक्शन. सो यू कैन नोटिस ये तीन रेड लाइन देखा. नाउ कमिंग टू द अनदर रेड लाइंस, दैट इज फ्रॉम द, बिकॉज द कॉर्डेट न्यूक्लियस एंड पुटामेन आर कॉमनली कॉल्ड एज स्ट्राइटम. So you can see that there is a connection between the caudate nucleus and the putamen. Caudate and putamen ke beech mein connection bana hua hai. You can see here. And from the putamen, there are many fibers or the bundles which are going to the globus pallidus. Yahan pe putamen se aur bhi fibers hai jo ja rahe hai. Kahan kahan ja rahe hai? Dekho aap naam dekhte hai. So you can see here they are going to the substantia nigra, putamen se. Putamen, ab globus pallidus se, globus pallidus jo main output mola gaya hai,
उनसे जा रहे हैं सबसे मेन फाइबर, दैट इज कॉल्ड द थैलेमस थैलेमिक, एंड दिस इज कॉल्ड एज थैलेमिक फेसिकुलस, मींस ग्लोबस पैलिडस से थैलेमस के साइड में. सो यू कैन सी हियर देयर आर टू लाइंस शोइंग हियर, एक सबथैलेमिक न्यूक्लियाई के ऊपर से दिखा रहा है और एक ये नीचे से दिखा रहा है. बेसिकली ये बता रहे हैं कि सबथैलेमिक न्यूक्लियाई के दो जो इस जगह पे लोकेटेड है उसके सराउंडिंग से दोनों साइड से जो भी फाइबर्स ग्लोबस पैलिडस से जा रहे हैं, बेसिकली ग्लोबस पैलिडस के इंटरनस सेगमेंट से, इसको इंटरनस एंड एक्सटर्नस में हम डिवाइड कर सकते हैं, बट एक्चुअली इट इज नॉट कम्प्लीटली डिवाइडेड इन दिस पिक्चर, जैसा उसमें इंडिविजुअल बॉक्स बना बना के दिखाया गया है तो यू कैन इजीली लोकेट, बट इसमें एक साथ बनाए तो इट इज वेरी डिफिकल्ट टू डिफरेंशिएट बिटवीन दिस. सो नाउ यू कैन सी हियर कि एक जो आपको मेन आउटपुट जिसके बारे में हम बोल रहे थे दैट इज द थैलेमस को जा रहे हैं, और जो थैलेमस को फाइबर जा रहे हैं दैट इज कॉल्ड थैलेमिक फेसिकुलस. Another output you can notice that the thalamus से subthalamic nuclei means globus pallidus से subthalamic nuclei पे जा रहे, and this fasciculus is called as subthalamic fasciculi. अब ये notice करो यहाँ पे तो के globus pallidus से जा रहे हैं subthalamic nucleus में. Also there is the two-way connection, इसीलिए दूसरा color का भी use किया गया है. That is, and इन दोनों बंडल को together में बोला जाता है, that is called as the subthalamic fasciculus. There is another fasciculus that is called as ansa lenticularis. अब ये ansa lenticularis, it contains so many fibers. It contains part of thalamic fasciculi, जो कि एक line ये देखो आप thalamic fasciculi को जाने वाला, ग्लोबस पैलिडस से रेड न्यूक्लियस को जाने वाला, ग्लोबस पैलिडस से रेटिकुलर फॉर्मेशन को जाने वाला, और यहां से पुटामेन से सबस्टांसिया नाइग्रा को, और सबस्टांसिया नाइग्रा से पुटामेन को जाने वाला. मींस ये ऑल कंबाइंड टुगेदर, सो वी हैव नाउ द डिफरेंट सेट ऑफ फाइबर्स. वन इज द कॉर्टिको स्ट्राइट, अनदर इज द कॉर्टिको थैलेमिक, then there is the thalamic fasciculus, then there is subthalamic fasciculus, and finally it is called as ansa lenticularis, and there is another called fasciculus lenticularis. It is basically, you can see here, jo un fibers ko bole ja rahe jo ki thalamic fasciculus ka ek sub part hai, jo ki ek ye individual fiber is line ki baat kar rahe, that is called as the fasciculus lenticularis. Although ये एक डायग्राम के अंदर काफी डिटेल्स हैं, काफी कंटेंट्स हैं, सो आई विल ट्राई इट टू सिंप्लीफाई. अब हम इसी चीज को सिंप्लीफाई करने के लिए, जिससे कि आपको लंबे समय तक यू कैन मेक द कॉन्सेप्ट्स बेटर, सो इसी चीज को मैं अभी आगे पढ़ता हूँ. सो यू कैन सी हियर इन दिस डायग्राम, अब ये डायग्राम देखिए, इस तरह के भी डायग्राम आपके एनाटॉमी बुक में दिए हैं. यू कैन सी हियर द डायग्राम्स, इस साइड से देखते हैं पहले हम लोग, राइट साइड से, मेरे राइट में पढ़ रहा. यू कैन सी हियर कि देयर इज वन कॉर्टिको स्ट्राइट फाइबर, जो हमने पहले देखा था, मींस सेरेब्रल कॉर्टेक्स से स्ट्राइटम की तरफ आना. स्ट्राइटम के दो कंपोनेंट, कॉर्डेट न्यूक्लियस एंड पुटामेन. आई एम लिविंग हियर, यहाँ पे सिर्फ पुटामेन दिखाया, बट इट शुड बी मोर कम टू द, बेसिकली ये होना चाहिए कॉर्डेट न्यूक्लियस और ये होना चाहिए पुटामेन. इतना सेपरेट अभी हम नहीं कर रहे हैं, बेसिकली वी जस्ट से द स्ट्राइटम. सो कॉर्टेक्स से स्ट्राइटम की तरफ जो भी फाइबर्स आए हैं, सो दिस इज कॉल्ड कॉर्टिको स्ट्राइट फाइबर्स. देयर आर सो मेनी फाइबर्स आर शोन हियर, नॉट द सिंगल लाइक द प्रीवियस डायग्राम में जस्ट क्यों यहाँ पे बहुत सारे दिखाए गए, बिकॉज द सेरेब्रल कॉर्टेक्स इज अ वेरी ब्रॉड एरिया एंड देयर आर सो मेनी फाइबर्स दैट ओरिजिनेट फ्रॉम द डिफरेंट पोर्शंस ऑफ द सेरेब्रल कॉर्टेक्स, दैट्स व्हाई यू कैन सी हियर. ओके, नाउ अनदर थिंग दैट द स्ट्राइटम से ग्लोबस पैलिडस के इंटरनल सेगमेंट एज वेल एज ग्लोबस पैलिडस के एक्सटर्नल सेगमेंट, मीन्स दोनों ही को स्ट्राइटम से सिग्नल मिल रहे हैं. सो दैट इज स्ट्राइट से ग्लोबस पैलिडस इंटरनल एंड एक्सटर्नल सेगमेंट. देन अनदर थिंग यू कैन नोटिस दैट द स्ट्राइटम यानी पुटामेन या स्ट्राइटम से आपको सबस्टांसिया नाइग्रा के और उसके भी पार्स रेटिकुलेटा पोर्शन में जा रहा है, पार्स रेटिकुलेटा में कनेक्शंस आ रहे हैं. एरो का लाइन देखो, मीन्स इट इज फ्रॉम द स्ट्राइट से
substantia nigra, and there is a reverse line from the substantia nigra to the striatum. So there is the two-way communication between the substantia nigra and the striatum. Then there is also, this diagram mein you can see, there is the substantia nigra se thalamus ko connection hai, as well as the globus pallidus internal segment. Obviously, you know it is the main output fiber. So globus pallidus internal segment se thalamus ko ja raha hai. Thalamus ke bhi different divisions kiye gaye hain. Inke names of nuclei we will discuss in details when we study the thalamus chapter. Jo unke khud ke bahut sare nuclei hain. हमने देखा था कि सेंसरी के अलग न्यूक्लियाई है, मोटर के अलग न्यूक्लियाई है, इवन बहुत सारे न्यूक्लियाई और भी अदर अदर फंक्शंस करते हैं. जैसे कि आप विजुअल पाथवे में पढ़ोगे तो देयर इज अ लैटरल जेनिकुलेट बॉडी, ऑडिटरी पाथवे. सो देयर आर सो मेनी न्यूक्लियाई ऑफ द थैलेमस. वी विल रीड इन अ सेपरेट चैप्टर ऑफ द थैलेमस. सो थैलेमस के डिफरेंट न्यूक्लियाई में डिफरेंट लोकेशंस में ये जाते हैं, और एज वेल एज द मोटर एज वेल एज देयर इज द थैलेमोस्ट्राइट. यू कैन सी दिस लाइन thalamus से स्ट्राइट की तरफ, यानी कि स्ट्राइटम की तरफ यहाँ भी सिग्नल आता है. सो दीज आर दी सो मेनी इंटरकनेक्शंस. बट फॉर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, आप सिर्फ डायग्राम बनाने से यदि आप बनाते हो, और इफ यू कैन नॉट एग्जैक्टली ड्रॉ एबल टू ड्रॉ द गुड लाइन, इट विल बी वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू एक्सपेक्ट गुड मार्क्स. सो आई वॉन्ट यू टू हैव सम थ्योरेटिकल पोर्शन ऑल्सो. सो वॉट इज द थ्योरेटिकल? द कनेक्शन ऑफ द बेसल गैंग्लिया कैन बी ग्रुप्ड अंडर थ्री मेजर हेडिंग्स. तीन बड़े हेडिंग्स में बेसल गैंग्लिया के कनेक्शंस को कंसीडर किए गए हैं. द एनाटॉमिकल कनेक्शंस ऑफ द बेसल गैंग्लिया को तीन बड़े हेडिंग्स में किए गए हैं. फर्स्ट हेडिंग इज कॉल्ड एज द एफरेंट और इनपुट टू द स्ट्राइटम. सो फर्स्ट हेडिंग इज द इनपुट टू द स्ट्राइटम. सेकेंड हेडिंग इज द प्रोजेक्शंस फ्रॉम द स्ट्राइटम. और ये जो प्रोजेक्शंस फ्रॉम द स्ट्राइटम की बात की गई है, इट इज नॉट द आउटपुट. बेसिकली इट इज इंटरनल कनेक्शंस. मींस स्ट्राइटम से सब थैलेमिक न्यूक्लियाई को और स्ट्राइटम से सबस्टांसिया नाइग्रा को, इनको जो कनेक्शंस दिए गए हैं, दैट इज कॉल्ड प्रोजेक्शंस फ्रॉम द स्ट्राइटम. एंड थर्ड थिंग, दैट द आउटपुट फ्रॉम द ग्लोबस पैलिडस. So, यदि हम इसे सेपरेट करें इन सारे कनेक्शंस को, तो यू कैन सी देयर आर द थ्री मेजर हेडिंग्स ऑफ दीज कनेक्शन. नाउ वी विल स्टडी वन बाय वन अबाउट दीज इंडिविजुअल हेडिंग्स. मींस ये कनेक्शंस को इंडिविजुअल पढ़ेंगे. सो फर्स्ट कमिंग टू द एफरेंस और इनपुट टू द स्ट्राइटम, ये डायग्राम भी सेम ही है. इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको कॉर्टिको स्ट्राइट फाइबर्स दिखाए गए. सो फर्स्ट कमिंग टू द कॉर्टिको स्ट्राइट प्रोजेक्शंस. कॉर्टिकोस्ट्राइट प्रोजेक्शंस आर ग्लूटामिनर्जिक. ये ग्लूटामिनर्जिक फाइबर्स होते हैं. मींस इट इज एक्साइटेटरी. मींस ये यदि अपना फुल फोर्स में या अपने फुल कैपेसिटी में डिस्चार्ज होते रहे, तो देन इट इज कंप्लीटली ग्लूटामिनर्जिक. सो इट विल कॉजेस द एंड वेयर दे कम टू द स्ट्राइटम. ये स्ट्राइटम में आते हैं. एक और इम्पोर्टेंट चीज है कि दीज आर इप्सिलैटरल. ये अपने साइड में, मींस लेफ्ट साइड के सेरेब्रल कॉर्टेक्स के जो फाइबर्स हैं, दे विल कम टू द लेफ्ट साइड ऑफ द बेसल गैंग्लिया, राइट साइड के राइट. तो दीज आर बेसिकली एंड दे रीच थ्रू बोथ इंटरनल एंड एक्सटर्नल कैप्सूल्स. ये इंटरनल कैप्सूल के थ्रू एज वेल एज एक्सटर्नल कैप्सूल जो बेसल गैंग्लिया के सराउंडिंग में, मींस इनके फाइबर्स चारों तरफ से इंटरनल कैप्सूल एक्सटर्नल कैप्सूल के थ्रू ये जो है सो हमारे इसके अंदर आते हैं स्ट्राइटम में. बेसिकली द कॉर्टेक्स से बेसल गैंग्लिया का ये मेजर इनपुट है. इनके अलावे और कौन कौन से एफरेंट हैं, वी विल रीड टू द एफरेंट या इनपुट टू द स्ट्राइटम. मीन स्ट्राइटम के और कौन कौन से एफरेंट हैं. सेकेंड एफरेंट इज कॉल्ड एज द थलमो स्ट्राइट फाइबर्स. ये वाले में आपको देखो नीचे का लाइन. This line is basically the thalamostriate fibers. So this is basically thalamostriate fibers, and they arise from the various nuclei. Three major nuclei. One is called mediodorsal, intralaminar, and midline nucleus of the thalamus. Some places it is also written centromedial nuclei of thalamus. Means I am just saying here. They are arising from the different portions of the thalamus के जो different collections,
न्यूक्लियाई का कलेक्शन है, उनमें से कुछ न्यूक्लियाई थैलेमो स्ट्राइप फाइबर्स को कंट्रीब्यूट करते हैं। द मेजोरिटी ऑफ दीज फाइबर्स एंड इन कॉर्डेट न्यूक्लियस, नोट हियर द पॉइंट, दे एंड इन द कॉर्डेट न्यूक्लियस। लेकिन इस इमेज में क्या दिखाया है, यहाँ पे ग्लूटामिन लिख दिया है, सो दैट्स व्हाई इट इज और इज बेटर टू राइट इट इज द थैलेमो स्ट्राइप फाइबर एंड दे आर कुछ फाइबर्स ग्लूटामिन में जाते हैं जो कि इंटरनल कैप्सूल के थ्रू, सो मेजर फाइबर्स इज द गोइंग टू द कॉर्डेट न्यूक्लियस, सो बेटर है हम यही बोलेंगे इट इज द थैलेमो स्ट्राइप फाइबर। इन दोनों के अलावे भी थैलेमस को, ये स्ट्राइटम को और भी एफरेंट्स मिलते हैं, और भी इनपुट मिलते हैं, लाइक दे आर हैविंग द निग्रो स्ट्राइट फाइबर्स, मींस सब्सटेंसिया निग्रा से स्ट्राइटम को जो फाइबर आ रहे हैं दैट इज कॉल्ड निग्रो स्ट्राइट, यू कैन सी दिस वन निग्रो स्ट्राइट फाइबर्स, सो दिस इज कॉल्ड निग्रो स्ट्राइट फाइबर्स। निग्रो स्ट्राइट फाइबर्स अराइज फ्रॉम द पार्स कॉम्पैक्टा पार्ट ऑफ द पार्स कॉम्पैक्टा पार्ट ऑफ सब्सटेंसिया निग्रा एंड दे गो टू द स्ट्राइटम। अब इस ये फाइबर बहुत इंपॉर्टेंट है क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, एज वेल एज एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, एज वेल एज जब आप लोग वार्ड में जाओगे तो वहां पे आपको पेशेंट भी मिलने वाले हैं ये फाइबर के डैमेज वाले। व्हाई, व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ दैट, दिस फाइबर इज डोपामिनर्जिक, दिस इज ए डोपामिनर्जिक फाइबर एंड हाउ द डोपामिन विल फॉर्म हियर, बेसिकली दीज और ये डोपामिन जो इनके पास है, बेसिकली जो इनके जो न्यूरोट्रांसमीटर डोपामिन है, इट इज नथिंग बट इट इज द बाय प्रोडक्ट और उनका मेटाबोलाइट होके मेलानिन बन जाता है एंड दैट इसकी वजह से सब्सटेंसिया निग्रा का कलर जो है वो थोड़ा डार्क कलर हर बार दिखाया जाता है, सो दैट इज न्यूरो मेलानिन प्रेजेंट इन दिस सब्सटेंसिया निग्रा is the byproduct of the dopamine metabolism. So one thing is, one important thing regarding it is from the biochemistry part. Then another important thing about the dopaminergic projections from the substantia nigra, or you can say the pars compacta, that it is having the two influences. It is having, yadi ye direct pathway ko influence karta hai. If there is a direct pathway or direct pathway, when you have to initiate the movement, at that time it is having the excitatory influence, or when we are going to inhibit the movement jo already initiate ho chuka hai, so it will go through the indirect pathway and it will have the inhibitory influence on indirect pathway. So itni sari complexities hain is dopaminergic projections ke, that's why I told you ki it is very important for examination point of view. Ek aur bhi important part maine bataya tha ki substantia nigra ka deficiency ho jata hai ya iske dopamine secretion ka deficiency hone se ek disease hoti hai, that disease is called as Parkinson disease. Very good, that disease is called Parkinson disease. Aur maine aapko ye bola Parkinson's disease examination point of view से बहुत important है, आपके exam में direct short note question आता है, write short note on Parkinson's disease. I will take it on the next classes. Parkinson's disease उसके अंदर हम उसके individual clinical features को detail में पढ़ेंगे. Mostly सभी disease को हम इतना detail नहीं पढ़ते हैं, but we need to read this features because इसके बाद आप जब वार्ड में जाओगे तो यू कैन इजीली आइडेंटिफाई द पेशेंट्स ऑफ सफरिंग फ्रॉम पार्किंसन डिजीज. न्यूरोलॉजी में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डिजीज है, जब भी कोई पेशेंट पार्किंसन डिजीज से आता है इट इज ए वेरी मच चैलेंज टू द न्यूरोफिजिशियंस कि हाउ यू कैन क्योर द कंडीशन. इसके लिए देयर आर सो मेनी रिसर्चेज आर गोइंग ऑन इन दिस पाथवे ओनली, निग्रोस्ट्राइट पाथवे, डोपामिन का फंक्शन, डोपामिन के इनके अलावे मोटर मूवमेंट्स के अलावे डोपामिन के और भी बहुत रोल है, दैट दे हेल्प अस टू मेंटेनिंग द बेटर रिवार्ड. जब हम कोई एक्शन करते हैं तो उस टाइम में डोपामिन आपको बताता है कि इट इज बेसिकली ए रिवार्ड देने में हेल्प करता है, मींस इट इज आपके ब्रेन को बताता है कि यू हैव डन द गुड जॉब और बैड जॉब, सो दैट इज कॉल्ड बेसिकली द रिवार्ड फंक्शन ऑफ द डोपामिन. डोपामिन के और भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल्स हैं, लाइक दे कॉजेज फॉर द सेलिब्रेशन में आपको हेल्प करता है, सेल्फ
मोटिवेशन के लिए भी मदद करता है। ये सब बेसिकली दीज आर दी बेसिकली थिंग्स रिलेटेड टू द डोपामिनर्जिक पाथवेज। इनके अलावे भी दो और एफरेंट हैं। वन एफरेंट इज कॉल्ड एज द रफे स्ट्राइड फाइबर्स। वी आर नॉट गोइंग टू डिस्कस मोर डिटेल्स ऑफ द रफे स्ट्राइड फाइबर्स। बेसिकली दीज आर दी फाइबर्स, दे आर सेरोटोनर्जिक and they arise from the raphe nuclei in the reticular formation of brain stem and they go to the striatum. Serotonergic hai, to iske wajah se you can just think ki these are the fibers which help us for the mood and memory. Mein ye help karta hai mood enhancement karne ke liye ye neurotransmitter role hai. But inka striatum mein jaane ki wajah se kya role hai ye abhi utna detailed study nahi hai, but serotonin ke bare mein अपने डिसेंडिंग पाथवे में हमने पढ़ा था, देयर इज अ एनाल्जेसिक पाथवे, नॉट द डिसेंडिंग, बेसिकली एनाल्जेसिक द पेन कंट्रोल के टाइम में रफे न्यूक्लियस से एक डिसेंडिंग फाइबर्स आते हैं। रफे न्यूक्लियस दे गेट द इनपुट फ्रॉम द रफे न्यूक्लियस दे गेट द इनपुट फ्रॉम द इनकेफलिन और इंडोरफिन वाले मॉलिक्यूल कैरी करने वाले फाइबर्स जो ये पेरी एक्विडेक्टल ग्रे मैटर से लेते हैं। आई जस्ट वॉन्ट टू रिमाइंड वो पार्ट को, जब आप एनाल्जेसिक पाथवे पढ़ोगे बुक में तो देन यू विल फाइंड कि देयर इज अ फ्रॉम द मिड ब्रेन के पेरी एक्विडेक्टल ग्रे मैटर से इंडोरफिन और इनकेफलिन वाले न्यूक्लियर फाइबर्स दे कम टू द रफे न्यूक्लियस एंड फ्रॉम रफे न्यूक्लियस देयर इज डिसेंडिंग एज वेल एज असेंडिंग, मींस दोनों ही डायरेक्शन में फाइबर जाते हैं। असेंडिंग फाइबर्स जो है रफे न्यूक्लियस से जो ऊपर की तरफ, बेसिकली दे गो टू द स्ट्राइट, they go to the different portions of the cerebral cortex like the frontal cortex, motor cortex, sensory cortex, sabhi jagah wo fibers jate hain. These are called association fibers because they are from the A1 portion of the brain cortex. As well as they go to the descending to the dorsal horn of a spinal cord and wahan pe jahan pe pain aa raha hai, pain ka signal, us pain ko inhibit karta hai, that is called presynaptic inhibition. So, रफे का बहुत सारा रोल है, सो दैट इज, बट यहाँ पे रफे का, रफे से स्ट्राइट को जाने वाला जो रोल है वो रोल बहुत ज्यादा क्लियर नहीं है, बट ये सेरोटोनर्जिक है तो इट हेल्प अस फॉर द मेंटेनिंग द मूड एंड द मेमोरी। अनदर थिंग, अनदर फाइबर इज फ्रॉम द लोकस सेरुलियस स्ट्राइट फाइबर। लोकस सेरुलियस इज ऑल्सो ए ग्रे मैटर प्रेजेंट बेसिकली इन द पॉन्स। पॉन्स में या बेसिकली यू कैन से द पॉन्स और मेडुला के जंक्शन के एरिया में है लोकस सेरुलस और वहां से ये स्ट्राइट को फाइबर देते हैं। बट दिस कंटेन ए थर्ड टाइप ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर, बेसिकली नॉर एड्रीनर्जिक। अब नॉर एड्रीनर्जिक फाइबर्स जो लोकस सेरुलस से है वो स्ट्राइट को देते। दीज टू एफरेंट इनपुट्स अबाउट दीज टू आर ओनली फॉर द राइटिंग पर्पज से, थ्योरेटिकल पर्पज से आपके इस बेसल गैंग्लिया में डिस्कस किया जाएगा। बट बेसिकली व्हेन वी सी द मोटर फंक्शंस ऑफ द बेसल गैंग्लिया और ज्यादातर वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस टाइम में आपको ये दोनों का चर्चा नहीं आएगा, बुक्स में भी बहुत कम जगह पे ये मिलेगा। लोकस सेल, ये जो नॉन एड्रेनर्जिक फाइबर्स है इनका इंपॉर्टेंट रोल है टू मेंटेन द वेकफुलनेस, हमारे को जगा रखने के लिए। ये एड्रेनर्जिक मीन्स आपको पता है कि नॉरएड्रेनालिन इट इज अ स्ट्रेस हार्मोन, बट इट इज इन द पेरिफेरी, इन द पेरिफेरल, इन द ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम। बट व्हेन वी टॉक इन द सेंट्रल नर्वस सिस्टम इन द ब्रेन, दे हेल्प अस टू मेंटेन द अवेकिंग, अटेंटिव रखने के लिए। इट इज नॉट द स्ट्रेस, इट इज बेसिकली द अटेंटिवनेस। सो उसको मेंटेन रखने के लिए लोकस सेरुलस से स्ट्रेट फाइबर्स, और अटेंटिवनेस के टाइम में जो हमारा मोटर, जो मसल के टोन बड़े होते हैं और जो हम कुछ एक्टिविटी के लिए इनिशिएट रहते हैं, जैसे कि आप बैठे होते थे, अभी मुझे घंटी बजेगी कि मैं क्लास से बाहर जाऊंगा, जैसे क्लास में हम बैठे होते हैं और हम क्या सोचते हैं कि जैसे कि टाइम होगा जहां सर बोलेंगे कि स्टॉप, कि हम तुरंत निकलते हैं। सो दैट अटेंटिवनेस टू स्टॉप कोई एक्शन है, सो उसमें भी नॉरएड्रेनालिन का रोल। सो आई एम जस्ट लिविंग एट दिस पार्ट अबाउट द एफरेंट्स और इनपुट्स टू द स्ट्राइट। नाउ कमिंग टू अबाउट व्हाट द फ्यू पॉइंट्स, टू थ्री पॉइंट्स रिगार्डिंग दैट एफरेंट्स, that the single cell in the striatum they receive input from the multiple sources. So हमने अभी तक ये देखा कि single cell in the striatum they receive input, क्योंकि बहुत छोटा area है striatum, but they are receiving fibers from the all the portions of the brain, from the cerebral cortex, from the different portions of the cerebral cortex, from the thalamus, from the substantia nigra, from the locus ceruleus, from the raphe magnus,
So there are so many input from the multiple sources. This makes every cell in the striatum to behave like an integrator. ये खुद integrate करता है systems को कि accordingly कैसे हम act करें. So this is very important role of the striatum. So it behaves like an integrator system. So input to the striatum enables basal ganglia to integrate the information from the different cortical and subcortical area. एक इस काम के लिए means cortical और subcortical area से जो भी information आए एज वेल एज ये जो इंटीग्रेशन कर रहा है इसकी वजह से ये इनकोड कर पाता है. सो इंटीग्रेशन ऑफ द इनपुट अलाउज द बेसल गैंग्लिया टू इनकोड फॉर द डिसीजन टू मूव डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट एम्पलीट्यूड ऑफ मूवमेंट एज वेल एज समटाइम्स द मोटर एक्सप्रेशन ऑफ इमोशन मीन्स आपको कोई इमोशनल चेंज आए आपके लाइफ में उस टाइम में जो हम मोटर एक्सप्रेस देते हैं जैसे चेंज इन फेशियल एक्सप्रेशन जैसे आपने गुस्सा होने पे फेस के मसल्स अलग तरह से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं हंसने पे अलग तरह से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करते हैं. सो दिस इज द बेसिकली द मोटर एक्सप्रेशन ऑफ इमोशंस. कभी कभी हमारा हैंड और आई कोऑर्डिनेशन भी अलग तरीके से मूव करते हैं. सो इन दिस वे दीज आर द इंटीग्रेटर रोल ऑफ द स्ट्राइटम. Now coming to the projections from striatum means striatum से कहाँ कहाँ projections जाते हैं. There are the two important projections I already told you. One mostly they go to the globus pallidus and some also go to the substantia nigra. So globus pallidus से striatum which receives the most of the efferent they give the robust projection to the both segment of the globus pallidus. Both segments लिखा है यहाँ पे internus as well as the external segments. You know if they directly they go to the internal segment then it is called as direct pathway. When they go from the external segment and from via the subthalamic nuclei and from there so then it is called as the indirect pathway. So this is the striatum to globus pallidus and second is striatum to substantia nigra. Both are GABAergic and दोनों ही सेगमेंट को जाने वाले भी GABAergic एज वेल एज सब्सटेंशिया नाइग्रा को जाने वाले भी GABAergic. तो कभी कभी आपसे उल्टा क्वेश्चन ऐसा पूछाता है स्ट्राइटम से सब्सटेंशिया नाइग्रा को जाने वाला जो प्रोजेक्शन है इट कैरीज विच न्यूरोट्रांसमीटर इट कैरीज GABA. आप लोग यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं जहां सब्सटेंशिया नाइग्रा देखते हो कि सीधा आंसर दिमाग में निकलता है डोपामीन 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 क्योंकि हमने यहीं पे भरा था आपको डोपामिन बहुत इंपॉर्टेंट है. आप ये अभी ये उल्टा क्वेश्चन है निग्रो स्ट्राइट इज डोपामिनर्जिक बट स्ट्राइटो निग्रल इज नॉट डोपामिनर्जिक इट इज GABAergic. नाउ कमिंग टू द इफरेंस या आउटपुट्स फ्रॉम द ग्लोबस पैलिडस आउटपुट और इफरेंस फ्रॉम ग्लोबस पैलिडस दो आउटपुट है आपने देखे थे ग्लोबस पैलिडस से इंटरनल सेगमेंट एज वेल एज द एक्सटर्नल सेगमेंट. सो आउट ये सिर्फ और सिर्फ बात कर रहा है आपके ग्लोबस पैलिडस इंटरनल सेगमेंट के बारे में और इंटरनल सेगमेंट का मेन आउटपुट जो मेजर आउटपुट है दे गो टू द थैलेमस एंड दिस इज बेसिकली द आउटपुट आउटफ्लो फ्रॉम द ग्लोबस पैलिडस इंटरनल सेगमेंट एंड दे गो मेनली टू द वेंट्रो एंटेरियर न्यूक्लियाई एज वेल एज द वेंट्रो लैटरल न्यूक्लियाई. This occurs via two fasciculi. अब ये डायग्राम में आप देखोगे उसी वाले इमेज को थोड़ा सा और बड़ा करके दिखाया गया है. It has two important fasciculi. One is called ansa lenticularis and another is called fasciculus lenticularis. Then ansa lenticularis they make a loop around the posterior limb of internal capsule and the fasciculus lenticularis. They are traversing the internal capsule. We will come one by one about this. इससे पहले इस इमेज को देखते हैं लेकिन जूम का टाइम खत्म हो रहा है सो आई एम कमिंग बैक इसे स्टॉप करके मैं फिर से ज्वाइन कर रहा हूँ. आप लोग जुड़े रहो. Now you look at the basically in this picture the components is उसी components को थोड़ा सा और बड़ा करके इस image में लाने का कोशिश किया गया. You can notice here this is the putamen or you can say this one is the putamen right and the fibers we are talking about the output of from the basal ganglia. हम लोग output या efferents देख रहे हैं striatum से जो output निकल रहा है.
So first thing you can see the, and you know that the main output is the globus pallidus. So हम लोग सिर्फ ग्लोबस पैलिडस से कौन कौन से फाइबर्स निकल रहे हैं उसका डिटेल देखने का कोशिश करें. सो फर्स्ट थिंग यू कैन सी दैट सो मेनी फाइबर्स विच आर गोइंग इन दिस वे, इन दिस वे, और इन बिटवीन दे आर बेसिकली, दिस इज कॉल्ड एज द फेसिकुलस लेंटिकुलरिस. बेसिकली ये फाइबर जो ग्लोबस पैलिडस, जो लेंटिकुलरिस मीन्स लेंटिकुलर न्यूक्लियस से फेसिकुलस निकलने वाले, ये फाइबर्स हमारे इसको इंटरनल कैप्सूल के फाइबर्स को क्रॉस कर रहा है. कुछ फाइबर्स ऐसे हैं जो कि इंटरनल कैप्सूल को क्रॉस नहीं कर रहे, जो कि इस डायरेक्शन में जा रहे, यू कैन नोटिस इट. सो दिस इज कॉल्ड एज एंसा लेंटिकुलरिस. सो थैलेमस को जाने वाले देयर आर द टू टाइप्स, आइदर दिस वे और दिस वे, यू कैन नोटिस. सो दिस इज कॉल्ड फेसिकुलस लेंटिकुलरिस, एंसा लेंटिकुलरिस, यही बात लिखा गया. देयर इज अनदर कनेक्शन दैट इज फ्रॉम द ग्लोबस पैलिडस टू सबथैलेमिक न्यूक्लिया, इनके बीच में जो इंटरनल कनेक्शन बनाए गए हैं वो दिखाएंगे. सो द फर्स्ट वी हैव सीन द एफरेंट्स टू द थैलेमस, मीन्स ग्लोबस पैलिडस से थैलेमस के दो फेसिकुलाई है, एंसा लेंटिकुलरिस एंड फेसिकुलस लेंटिकुलरिस. क्लियर? सो ये आपको ये डायग्राम दिख के क्लियर हो गया. सो दिस इज बेसिकली द एफरेंट और आउटपुट टू द वेसल. So these fasciculi enter the region between the, अब ये कहाँ कहाँ पे enter कर रहे हैं, you can see here, these fasciculi they enter the between the region between the red nuclei and the thalamus, where they unite with, अब ये जो ensa lenticularis के जो fibers हैं, ये unite करते हैं dentato, dentato means cerebellum से, rubro, red nucleus, thalamic tract. So dentato, rubro, thalamic tract to form a, और फाइनल जो फेसिकुलस बनता है इस चीज को हम लोग बोलते हैं थैलेमिक फेसिकुलस, जो वहां पे पिछले डायग्राम में दिखाया. सो दे फॉर दे यूनाइट विद द डेंटेटो रुग्डो थैलेमिक प्रोजेक्शन और थैलेमिक ट्रैक टू फॉर्म द थैलेमिक. ये कहां पे एंड करेंगे, वेंट्रोलेटरल एज वेल एज द वेंट्रो एंटेरियर, ये वाले की बात कर रही है, इस न्यूक्लियस की बात हो रही है और द थैलेमस. अब ये विच इन टर्न, अब यहां से ये फाइबर, ये अब यहां से जो मोटर डिसेंडिंग मोटर फाइबर्स है, दे गोज टू द प्री मोटर एज वेल एज द डिफरेंट पोर्शंस ऑफ. सो दिस इज अबाउट द एफरेंट्स टू द थैलेमस. सो थैलेमस के जो एफरेंट है वो इस तरह से जुड़े हुए. नाउ एफरेंट टू द सब थैलेमिक न्यूक्लिया एंड दिस इज कॉल्ड एज द सब थैलेमिक फेसिकुलस. इसे सब थैलेमिक फेसिकुलस बोला जाता है, यहाँ पे फेसिकुलस लिखा जाएगा, सब थैलेमिक फेसिकुलस, क्योंकि ये फेसिकुलस दिखा रहे हैं. सब थैलेमिक फेसिकुलस पासेस थ्रू, अगेन इट पासेस थ्रू द इंटरनल कैप्सूल एंड दे फॉर्म द डायरेक्ट रेसिप्रोकल कनेक्शन. अब इट इज शोइंग द रेसिप्रोकल कनेक्शन, मींस ग्लोबस पैलिडस से सब थैलेमिक भी और सब थैलेमिक से ग्लोबस पैलिडस भी. सो यू कैन सी द एरोज आर द डिफरेंट, एक में यहाँ पे आपको दिखाया गया, एक में इधर दिखाया गया. So you can see the two different directions में एरो दिखाएगा. It is called as the reciprocal connections between the subthalamic and the globus pallidus. Now efferent, इनके अलावे और कौन कौन से efferents हैं? कुछ efferents हैं जो substantia nigra को जाते हैं, ये हमने हम जान चुके हैं. That is efferents to the substantia nigra means ये river उसकी बात हो रही है ग्लोबस पैलिडस से सब्सटेंसिया नाइग्रा वाला. तो ग्लोबस पैलिडस से सब्सटेंसिया नाइग्रा को भी इफरेंट सिग्नल जाते हैं एंड ये जाते हैं वाया थ्री रूट्स. सम रीच द सब्सटेंसिया नाइग्रा डायरेक्टली, सम अदर्स गो वाया सबथैलेमिक न्यूक्लिया, स्टिल अदर्स वाया द पेडिंकुलो पोन्टाइन न्यूक्लियस. इतना डिटेल है, इसका ज्यादा फंक्शनल रोल अभी तक ज्यादा डिटेल पता नहीं है, मुझे पता नहीं है. सो इफ आई जस्ट वॉन्ट यू टू जस्ट टू these are basically complete, but their roles are not still so much defined. कि इनके जो efferent globus pallidus से जो substance, basically ये modulate ही कर रहे हैं इन functions को. अब ये जो substantia nigra को जो signals आए हैं, ये दो different projections में जाते हैं descending. One goes to the brain stem reticular formation via the reticulospinal tract, as well as the substantia nigra to the superior colliculus and the tectospinal tract. इस तरह से ये सब्सटेंसिया नाइग्रा इन दोनों रेटिकुलो एज वेल एज द टेक्टोस्पाइनल ट्रैक पाथवेज को इन्फ्लुएंस करते हैं. सो दीज आर अबाउट द एफरेंट्स ऑफ द बेसल एम्ब्रियो. नाउ कमिंग टू द यू सी दिस इज द कनेक्शंस शोइंग यू द डिफरेंट
ये उसी डायग्राम को सिर्फ और सिर्फ कनेक्शंस दिखाएगा जो आपको थोड़ा सा रिवाइज के लिए आपको काम आएगा. यू कैन सी हियर दिस इज द कॉर्टिकोस्ट्राइटल पाथवे दैट इज कॉर्टेक्स टू कॉर्डेट न्यूक्लियस एंड पुटामेन का कॉम्बिनेशन दैट इज कॉल्ड स्ट्राइटम. देन देयर इज अनदर कॉल्ड निग्रोस्ट्राइटल पाथवे सब्सटेंशिया निग्रा से. ये इसके दो है, एक एक्साइटेटरी एक इनहिबिटरी, इसलिए दो अलग अलग कलर में दिखाया गया. देन स्ट्राइटम से ग्लोबस पैलिडस इंटरनल सेगमेंट, स्ट्राइटम से ग्लोबस पैलिडस एक्सटर्नल सेगमेंट, एंड देन ग्लोबस पैलिडस एक्सटर्नल से सबथैलमिक न्यूक्लिया, एंड फ्रॉम देयर यू कैन नोटिस दैट इट गोज टू द सबथैलम, एंड फाइनली फ्रॉम दिस प्लेस देयर इज द सब. सो इस तरह से डिफरेंट कनेक्शंस को एक में दिखाया गया, एंड देयर इज अ टू वे कम्युनिकेशन बिटवीन द सबथैलमिक एंड सबस्टेंशियल नाइग्रा. तो इस तरह से ये डिफरेंट कनेक्शंस को दिखाएगा, जो कि पहले मैं आपको फंक्शनल एस्पेक्ट में दिखा रहा था. यहाँ पे ग्लूटामिनर्जिक लिखा जाएगा, यहाँ भी ये होगा, और यहाँ पे गावा लिखा जाएगा रेड कलर में, बट यहाँ पे D1 लिखा जाएगा और ये D2 रिसेप्टर लिखा जाएगा क्योंकि ये डोपामिनर्जिक. इसके अलावा सभी जगह जो रेड कलर है, जो रेड है दैट विल बी द गावा एंड द ब्लू विल बी द ग्लूटामिन. So basically the output from the basal ganglia is inhibitory via the GABAergic neurons. You can see in this picture. ये जो output है ये basically the GABAergic है, और these are the inhibitory. These projections arise from the GPI and project to the various nuclei of the thalamus. Activity in the basal ganglia circuit will determine which projections to the thalamus are inhibited and which are released from. अब ये basal ganglia circuit की activity determine करती है कि थैलेमस के कौन से को एक्टिविटी इनहिबिट करना है, कब प्रोजेक्शंस को, और कब उस इनहिबिशन को खत्म करना है, इनहिबिशन को बंद करना है, दैट इज कॉल्ड रिलीज फ्रॉम इनहिबिशन. और आई टोल्ड यू दैट इज आल्सो कॉल्ड एज डिस इनहिबिशन. सो डिस इनहिबिशन या रिलीज फ्रॉम इनहिबिशन डिपेंड्स अपॉन द एक्टिविटी इन द बेसल गैंग्लिया सर्किट, एंड दिस इज ऑल डिपेंडेंट अपॉन द कॉर्टिकोस्ट्राइट फाइबर्स. जो वहां से जो सिग्नल कमांड सिग्नल है उसको ये इस तरह से ये चेंज होते हैं. तो यदि हमें मूव करना है, इनिशिएट करना है, तब क्या करना है, या इनिशिएशन इनिशिएटेड मूवमेंट को स्टॉप करना है तब क्या करना है. सो दिस इज बेसिकली, सो दिस रिजल्ट इन, इस तरह से यदि आपको बेसल गैंग्लिया यदि थैलेमस को इस तरह से इनहिबिट या इनहिबिशन करता है या रिलीज फ्रॉम इनहिबिशन करता है, तो इसकी वजह से आप हमारा ज्यादा मेजर्ड और प्रिसाइज इनपुट जाता है थैलेमस को एंड अल्टीमेटली to the cortex. So इस तरह से हमारा basal ganglia के circuit का regarding few points regarding internal circuits of the basal ganglia through the complex wiring of the basal ganglia inside. We are talking about the basal ganglia के inside के all components. The input जो भी आए that will be the well integrated and the output will be highly regulated. So two things: input is well integrated, output is very highly regulated. The balance of inhibitory and excitatory pathway they regulate the activity of thalamus, जो अभी हमने पिछले में भी बताया, and thalamus is normally is under the tonic inhibition, but to inhibition is removed, so there is the decreased inhibitory signal to the thalamus. It means the outflow. So outflow from output from the basal ganglia can either increase or release the tonic inhibition by other two pathways, जिसको कि हम लोग direct और indirect pathway बोलते हैं. So this is the release as the release inhibition model. इस चीज को release inhibition model of basal ganglia activity. Tomorrow class we will discuss about the functions of basal ganglia. कल के क्लास में हम लोग functions of basal ganglia पढ़ेंगे. तो हमने लास्ट दो क्लासेस में आज के और कल के जो कल yesterday इसके क्लास में हमने डिटेल्स ऑफ द कनेक्शंस ऑफ बेसल गैंग्लिया पढ़े हैं, फिजियोलॉजिकली फंक्शनल एस्पेक्ट एज वेल एज द एनाटॉमिकल कनेक्शंस. सो आई रिक्वेस्ट यू टू काइंडली गो थ्रू दीज कंपोनेंट्स डिटेल एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड द थिंग्स. देन फाइनली व्हेन वी रीड अबाउट द फंक्शंस एंड द डिसऑर्डर्स ऑफ बेसल गैंग्लिया